Hello my dear student, welcome you here again in this lecture number 49 for that topic human reproduction. In the last video we have seen details of the fertilization and then after for human being what are the chances that a fertilization may grow into the that new young one which will be either a male child or female child. All that sex determination chart also we have discussed. So do refer to that video. Now we have to learn regarding the further developments, that embryonic development particularly. So the first stage which occurs there after the fertilization, that is known as cleavage. Okay, fertilization most probably it should occur in the ampulla region of the oviduct or fallopian tube of the female, you know. Okay, female का ये जो पार्ट है ओविडक्ट वाला, तो ये बाद में यहाँ पे हमें मालूम है ओविडिसल फनेल वगैरह यहाँ पे होता है, इट हैव गॉट द फिम्ब्री एक्सेट्रा, ओके, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स, और ये जो पार्ट है वो यूटेरस से जुड़ा हुआ है. दिस इज जॉइंट दिस फ्रॉम हियर साइड अनदर विल बी देयर, सो दिस इज यूटेरस. ओके, तो ये ओविडिसल फनेल है एंड दिस साइड इज नियर अबाउट एम्प्यूला. ओके, so ampulla is considered as the site of fertilization, you know well. यानी ये zygote formation mostly कहाँ पे होना चाहिए? This zygote formation should have taken place here in the ampulla. अब इसको ढकेलते हुए यहाँ पे लाया जाएगा, ये होगा that is called as the isthmus. कौन ढकलेगा उसको? That will be pushed forward by whom? By the ciliary actions of that ciliated epithelium present in that oviduct. ये जो पार्ट मैं आपको दिखा रहा हूं ये oviduct है या fallopian tube कहते हैं, और ये जो पार्ट है वो uterus है, that you know. And that opens outside through this canal, you know this canal, what is this canal? That is known as the vaginal canal. ये पूरा पार्ट हमें मालूम है, we have studied this. Okay, now this isthmus is there where this zygote will be brought. Now this zygote will start to undergo repeated mitotic divisions one after other. अब cell division mitosis और meiosis में जो main difference point है वो आपको जरूर मालूम होगा, क्या है? By mitosis a diploid cell will produce two daughter diploid cells which are exactly alike as like that of the पेरेंट सेल. जो दो डॉटर सेल्स बनने वाले हैं वो बिल्कुल पेरेंट सेल की जैसे ही होते, उसकी ट्रू कॉपी होते हैं, यानी क्रोमोसोम डबल हो जाते हैं. यानी अगर 46 क्रोमोसोम जायगोट में है तो क्लीवेज होने के बाद जो दो सेल्स बनेंगे बोथ विल कंटेन द सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम 46. ये होता है माइटोसिस में. और मियोसिस में क्या होता है दोस्तों? In meiosis, the number of chromosome become half in the daughter cells. A single diploid daughter, that parent cell can produce four haploid daughter cells. वो वहाँ पे meiosis one, meiosis two हो जाता है, हमें मालूम है. Basic concept क्या है उसमें? अगर chromosome की मात्रा वही रहने वाली है, if number of chromosome will remain same in the daughter cell, no doubt it is mitosis. अगर वो हाफ होने वाली है देन दैट इज मियोसिस. अब मियोसिस तो हो गया, और मियोसिस होने की वजह से हैप्लॉइड गैमेट आए थे एंड आफ्टर दैट फ्यूजन वी गॉट अगेन डिप्लॉइड जायगोट. सो व्हाटएवर द डिविजंस आर हियर इन आफ्टर टेकिंग प्लेस विल बी नोन एज माइटोटिक डिविजंस. ये मैं कहना चाहता हूं. सो क्लीवेज इज द नेम गिवन टू दैट फर्स्ट पार्ट, क्लीवेज और सेगमेंटेशन इट इज कॉल्ड, और सेल्युलेशन. So that cleavage is nothing but a process of repeated mitotic divisions. Repeated mitotic divisions occurring in the zygote, by which zygote, single-celled zygote, जो zygote एक cell है, will get converted, will be developed into a multicellular
embryo, a multicellular embryo. एक मल्टीसेलुलर मास बन जाता है कॉल्ड एज एम्ब्रियो. ओके, तो वो भ्रूण कैसा बनता है मल्टीसेलुलर, ये हमें देखना है. स्टार्टिंग में जो कुछ डिविजन है माइटोटिक डिविजन, दे आर वेरी रेगुलर डिसिप्लिन. फिर उसके बाद में वो इनडिटर्मिनेट हो जाता है, देखेंगे हम. सो आफ्टर फर्टिलाइजेशन हमें क्या पिक्चर मालूम है, जायगोट इज देयर सिंगल सेल having zona pellucida covering, ये diploid nucleus zygote में है, having 46 chromosome, then it has got the zona pellucida, then it has got that corona radiata cellular layer we know, zona pellucida non-cellular है, फिर corona radiata का अभी कुछ काम नहीं है, वो चले जाएंगे, okay, then what happened there, ये zona pellucida मैंने दिखाया बाद में, up to formation of certain stage of embryo जोना पेलुसिडा विल परसिस्ट, ये आप हमें ध्यान में रखना चाहिए. हम देखेंगे अप टू इम्प्लांटेशन, यानी ब्लास्टोसिस जब तैयार हो जाता है और इम्प्लांटेशन के लिए रेडी हो जाता है, देन दैट ओनली जोना पेलुसिडा विल बी टर्मिनेटेड, अदरवाइज स्टिल देयर इट इज देयर, बिकॉज इट हैज टू प्रोटेक्ट देयर दैट सेल्युलर मास फ्रॉम द अटैक ऑफ द जर्म्स, फ्रॉम द अटैक ऑफ द फैगोसाइटिक सेल्स. फैगोसाइटिक सेल्स जो हमारे शरीर में भी होते हैं, वो उन्होंने फॉरेन बॉडी समझ के उसको खा नहीं डालना, नहीं तो पूरा एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट वहां पे स्टॉप हो जाएगा. तो देखो नेचर कितना प्रोटेक्शन देता है. एंड अनदर थिंग इज दैट दिस इफ जोना पेलुसिडा इज देयर दैट इम्प्लांटेशन वो कहीं भी जाके अटैच नहीं होना चाहिए, वो प्रॉपरली यूटेरस के अंदर ही अटैच होना चाहिए. इसके लिए जोना पेलुसिडा होता है. ओके, वो वहां पे रहता है वैसे. नाउ फर्स्ट क्लीवेज, दैट मींस फर्स्ट माइटोटिक डिवीजन ऑकर्स इन वर्टिकल प्लेन नियर अबाउट 30 आवर्स आफ्टर फर्टिलाइजेशन. फलन प्रक्रिया के बाद 30 घंटे के बाद ये फर्स्ट क्लीवेज हो जाता है, वो वर्टिकल होता है, एंड देन दैट कन्वर्ट्स द सिंगल सेल जायगोट इनटू टू. ये दो जायगोटिक सेल्स जो है डॉटर सेल्स, वो एक दूसरे को अटैच रहते हैं इनसाइड द जोन ऑफ पेलुसिडा. Then second cleavage occurs near about 60 hours after that, and that produces two cells into four cells. यानी हर एक सेल का डिवीजन होने वाला है. Both the cells will undergo division, and they will convert that two cells into four. Now they are called four cell stage. Then near about after 72 hours after fertilization के बाद लगभग 3 दिन कहेंगे हम, ये 8 सेल स्टेज बन जाता है. यानी दैट 4 सेल्स विच आर फॉर्म्ड देयर, दे अंडरगो मल्टीप्लीकेशन डिवीजन बाय माइटोसिस टू प्रोड्यूस दैट 8 सेल स्टेज. यानी देखो 1 से 2 हो गए, 2 से 4 हो गए, 4 से 8 हो गए, सिस्टमेटिक चल रहा है. एंड देन आफ्टर दैट 8 सेल्स, ईच ऑफ दैट 8 सेल्स विल अंडरगो डिवीजन बाय माइटोसिस to produce 16 celled stage, and that is particularly the morula. ये अभी जो multicellular mass बन गया है उसे morula embryo कहते हैं. Okay, this multicellular mass of the embryo which is containing 8 to 16 cells, okay, that is called as 8 to 16 celled embryo is called as मॉर्यूला. उसे मॉर्यूला एम्ब्रियो कहते हैं. मॉर्यूला का मतलब क्या है, लिटिल मलबेरी, छोटी सी मलबेरी. ओके, एंड देन दिस मॉर्यूला इज पर्टिकुलरली ए सॉलिड एम्ब्रियो, दैट मींस इट हैज गॉट नो कैविटी, उसके अंदर कैविटी नहीं है. ओके, इट इज स्टिल प्रेजेंट इनसाइड दैट जोना पेलुसिडा, अभी भी वो जोना पेलुसिडा में ही है. ओके, सो ऑलमोस्ट सेम साइज ऑफ दैट जायगोट, जायगोट का जितना साइज है उतना ही साइज उसको है, कुछ फर्क नहीं पड़ा है क्योंकि उसके ही अंदर चल रहा है सब. ओके, एंड दैट मॉर्यूला इज नाउ शिफ्टेड फ्रॉम दिस इस्थमस अप टू द यूटेरस. फिर जब यूटेरस में आ जाता है नियर अबाउट व्हाट इज दैट 4 to 6 डेज लगते उसे,
तो देन इट कन्वर्ट्स इनटू वन ऑफ द एम्ब्रियो नोन एज ब्लास्टुला। अभी तक देखो ये पूरा सॉलिड मास है। इसके बाद में अभी क्या हो जाता है, आफ्टर दिस ऑल दी 16 सेल्स दे आर कॉल्ड द ब्लास्टोमियर्स नाउ, दैट व्हाट एवर द सेल्स आर प्रोड्यूस देयर वन आफ्टर अदर फ्रॉम जायगोट दे आर राइट फ्रॉम द बिगिनिंग आर कॉल्ड एज ब्लास्टोमियर्स। And that blastomeres, when they are 8 to 16 in the embryo, that embryo is called as morula embryo. Morula embryo is a solid embryo. That means it does not have any cavity inside it. समझ में आ रहा है? अब तक cavity अंदर नहीं है. इसका feeding कैसा हो रहा है? Whatever the little yolk is there in the that particular, we know that our egg is having very little yolk. Yolk can a reserve food, so that whatever the reserve food is there, still that is giving nourishment to this. Okay, baad mein to uterus care lene wala hai. So up to this stage, the that 16 cell stage, the divisions were perfect in order. But iske baad kya ho jata hai? Indeterminate ho jate hai. Yani anishchit aisa. Koi bhi cell jaise usko पॉसिबल होगा, इट विल अंडरगो डिवीजन एंड दैट ऑल सेल्स टुगेदर विल मल्टीप्लाई, दैट विल नॉट हैपन नाउ। सो एंड दैट्स व्हाई इट इज नॉट पॉसिबल दैट 16 विल प्रोड्यूस 32 इमीडिएटली, 32 विल प्रोड्यूस 64, बट गो ऑन मल्टीप्लाइंग एंड फाइनली द मॉर्युला विच इज फॉर्म विल बी ए मल्टी सेल्युलर मास ऑफ एम्ब्रियो, ऑल द सेल्स विल बी कॉल्ड एज द ब्लास्टोमियर्स, बट दे विल बी मेनी नॉट लिमिटेड टू 16। पर 8 टू 16 सेल स्टेज में जो है उसे कहते हैं मॉर्युला। उसके बाद में मॉर्युला का कन्वर्जन ब्लास्टुला में हो जाता है या ब्लास्टोसिस्ट में हो जाता है। वो कैसा होता है, दैट वी शैल लर्न इन द नेक्स्ट वीडियो। आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस पार्ट वेरी प्रॉपरली। सो डू लाइक एंड शेयर दिस वीडियो टू योर फ्रेंड सर्कल एंड डू वॉच माई नेक्स्ट वीडियो, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। थैंक्स अ लॉट।